दोस्तों ये लड़का इस लड़के का कान पकड़कर कहता, अगर तेरे अंदर असली का टैलेंट है तो इस एस्ट्रोनॉट को इस लकड़ी का बना के दिखा। तो फिर ये लड़का उसका चैलेंज एक्सेप्ट करके जाके एक लकड़ी का गिट्टा उठा लाता है, उस पर एस्ट्रोनॉट की ड्राइंग बनाता है और लकड़ी को काटने में लग जाता है। लेकिन जब ये एस्ट्रोनॉट बन के तैयार हो जाएगा तो उसके बाद आप भी हैरान के हैरान रह जाएंगे। इस एस्ट्रोनॉट को देखने के बाद आप भी इसके टैलेंट का लोहा मान जाएंगे। दोस्तों जब तक ये लड़का अपनी कलाकारी को उकेर रहा है इस लकड़ी पर, जब तक आप जाकर हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम समझेंगे कि आप कसम देने वालों को ही लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। दोस्तों इस लड़के ने बड़ी मेहनत से ये एस्ट्रोनॉट तैयार कर लिया है, जिसे बनाने में इस लड़के ने बहुत ही बारीकी का ध्यान रखा है और बहुत ही सुंदर डिजाइन दिया है, जिससे ये देखने में एस्ट्रोनॉट बहुत ही सुंदर लग रहा है। इतने में ये लड़का आ जाता है और इसे एस्ट्रोनॉट छीन लेता है।